तो दोस्तों 2 बोल्ट हम लोग निकाल लिए, ठीक है ना। देखिए पत्ती भी ये देखिए ये निकाल लिए। अभी बेरिंग उधर से ठोकेंगे। देखो ये हो गया खराब, इसलिए इंजन जैसे से आता है खप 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 आवाज करने लग गया। फिर व्हाट इज मॉक प्रॉब्लम, तो इसलिए पिस्टन वाल्व सब सेटिंग कर देंगे बेरिंग, इसलिए हम लोग को फुल इंजन ओपन करना पड़ा। देखो ये हो गया गाड़ी का बॉडी, ये देखो एक्सट्रीम, हाँ 150 सीसी। तो इसको हम उल्टाते हैं थोड़ा सा, ये बेरिंग तो ठुक के हम निकाल लेते हैं इसको। ये देखिए ये सबका हो गया बेरिंग, ये देखिए। तो फटाफट से नया वाला बेरिंग लाके सेटिंग करते इसमें, हाँ। तो दोस्तों ये हो गया बेरिंग पुराना वाला, अब ये हो गया ERB का नया। तो कैप खुल दे, ये भी कैप खुल देंगे, पहले यहाँ फंसा लेते, ठीक है ना। इसका कैप को खोल लेते हम। चलो अभी 2 सपोर्टर बोल्ट लगा देते थे, बेरिंग का काम कंप्लीट हो गया। तो दोनों 10 नंबर बोल्ट फंसा दे, ये देखे लॉक सिस्टम हो गया। चलो तो दोस्तों दोनों बोल्ट कर दे हम टाइट, इधर का काम हो गया। अभी थोड़ा सा साफ सफाई करके रेसिबन डालेंगे, ठीक है ना। या ओ भाई, ओ पुराना वाला बेरिंग टूट गिर गया। देखिए ये पुराना वाला साउंड सुने, बिल्कुल खत्म है, सारा पार्ट्स खुला हुआ इधर देखो। तो अभी फटाफट से ये बेरिंग हम लोग को नया लग गया। अभी जो इंजन का साउंड था बिल्कुल सुनसुनिया साउंड हो जाएगा। तो टेक्निकल काम है दोस्तों, खुलने के बाद ही पता चलेगा कौन सा बेरिंग टूटा है। के रंग का बेरिंग देखो, और भी बेरिंग है, ठीक है ना। के रंग का बेरिंग है, ये बेरिंग है। चलो फटाफट से हम इसको सफाई करते, रेसिबन का मदद लेके फिट कर लेते। फुल इंजन खोला एक्सट्रीम, ये देखो इधर काम हो रहा है। तो दोस्तों वीडियो मिस नहीं कीजिएगा।